सत श्री अकाल, अजीत वैब टीवी देख रहे सारे दर्शकों का स्वागत है। मैं हाँ हरप्रीत कौर, ते अजीत खबरां दे इस बुलेटिन विच सब तो पहला नजर मारते हैं आज दियां खास खास खबरां ते। डेरा मुखी राम रहीम दी कोरोना रिपोर्ट आई पॉजिटिव, मैदांता हस्पताल विच दाखल। 1984 घल्लूकारे दे शहीदां नूं दित्ती श्रद्धांजलि, जथेदार ने सिख कौम नूं इकजुट होण दा दित्ता सद्दा। बीबी जगीर कौर ने कहा कोरोना कारण अनाथ ते लावारिस होए बच्चों नूं अपनाएगी श्रोमणी कमेटी। रोडवेज ते पनबस मुलाजमां ने घेरी मनप्रीत सिंह बादल दी कोठी। लुधियाना पुलिस दे हत्थे चढ़िया लोकां नाल ठगियां मारन वाला गिरोह। ते हुणे ना खास खबरां दा विस्तार ते कुछ होर अहम खबरां। डेरा सच्चा सौदा दे मुखी गुरमीत राम रहीम दे कोरोना पॉजिटिव होण दी खबर सामने आई है। अज सवेरे ही उस नूं मैडिकल जांच लई गुरुग्राम दे मैदांता हस्पताल लिआंदा गया, जिथे राम रहीम दा कोरोना टैस्ट होया, जिस मगरों राम रहीम दी रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई। जानकारी मुताबक तबीयत विगड़न कारण गुरमीत राम रहीम नूं अज सवेरे 11:55 ते रोहतक दी सुनारिया जेल तों मैदांता लिआंदा गया। राम रहीम इस वेले मैदांता दे कोरोना वार्ड विच रख्या गया है। यह भी कहा जा रहा है कि कोरोना पॉजिटिव आए राम रहीम ने मैदांता हस्पताल विच हंगामा कीता ते अपनी मूह बोली ती हनीप्रीत नूं मिलण दी जिद भी कीती। जून 1984 ਦੇ ਘੱਲੂਘਾਰੇ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਵੱਲੋਂ ਜੈਕਾਰਿਆਂ ਤੇ ਨਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਜਥੇਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਪੱਖੀ ਨਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਪ੍ਰਤੀ ਰੋਹ ਤੇ ਪੀੜਾ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ। ਸਿੱਖ ਮਸਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਲ ਲਈ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਮੁੱਚੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਇਕਜੁੱਟ ਹੋਣ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਰੱਖੇ ਗਏ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਥੇਦਾਰ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਭੇਂਟ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਤੇ ਉਸਦੇ ਸਾਥੀ ਵੀ ਪੁੱਜੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਪੱਖੀ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਚੀਨ ਵਾਂਗ ਹੀ ਇਸ ਮਹਾਨ ਤਖ਼ਤ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਦੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਉਹੀ ਵਿਵਹਾਰ ਕੀਤਾ ਇੱਥੇ ਜੋ ਵਿਵਹਾਰ ਜੇਤੂ ਫੌਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕ ਦੀਆਂ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਸ਼ਿੰਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਕਰਨ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਭੈੜਾ ਮਾੜਾ ਮੰਦਾ ਸਲੂਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਨੇ ਇਸ ਘੱਲੂਘਾਰੇ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਸ ਅਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਐਸਾ ਨਸੂਰ ਹੈ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਪਿੰਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਰਿਸਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਲੇ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਂਦਾ, ਪੀੜ ਕਰਦਾ, ਦਰਦ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕਹਿ ਕੇ ਉਸ ਮੈਲੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਪੀੜ ਠੰਡੀ ਹੋਵੇ, ਸਾਡਾ ਦਰਦ ਘੱਟ ਹੋਵੇ। ਇਹਨੂੰ ਭੁਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੇਟਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਯਾਦ ਰਹੂਗਾ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨਸੂਰ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਦਵਾਈ ਕੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣੀ ਹੈ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਸਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਸੋਚਣ ਵਿਚਾਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਤ ਭੇਦ ਭੁਲਾ ਕੇ, ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਵਿਤਕਰੇ ਭੁਲਾ ਕੇ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੀਏ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਦਿੱਲੀ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਚੀਫ ਖਾਲਸਾ ਦੀਵਾਨ ਹੈ, ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਬੋਰਡ ਹੈ, ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਬੋਰਡ ਹੈ, ਜਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੰਪਰਦਾਵਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਤਾਕਤ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਤਾਕਤ ਨੂੰ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਸਿਆਸੀ ਵਿਰੋਧ ਉਹ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਿਆਸੀ ਵਿਰੋਧ ਦੀ ਆੜ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਈਮੇਲਸ ਆਈਆਂ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਸਲ ਕੁਸ਼ੀ ਐਲਾਨਿਆ ਜਾਵੇ।
ਇਹ ਜਿਹੜਾ 84 ਦਾ ਕੱਲੂ ਘਰ ਹੈ ਇਹ ਸਿਰਫ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਬਲਕਿ 37 ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ 37 ਹੋਰ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਭਾਰਤੀ ਫੌਜ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀਆਂ। श्रोमणी कमेटी की प्रधान बीबी जगीर कौर ने ऐलान किया है कि करोना कारण अनाथ ते लवारस होए बच्चों नूं श्रोमणी कमेटी वालों अपनाया जाएगा। उन्हां दी पढ़ाई ते संभाल दा खर्चा सिख संस्था वालों किया जाएगा। इसे तरह किसान संघर्ष दौरान जाना गवाण वाले किसानों के बच्चों की पढ़ाई का प्रबंध भी श्रोमणी कमेटी करेगी। उन्हां अज शहीदी समागम दौरान श्री अकाल तख्त साहिब ते लगे खालिस्तान पक्षी नारियां नूं जायज करार दिता। मीडिया नाल गलबात दौरान उन्हां खुलासा किया कि जून 1984 कल्लूकारे समय फौज वालों चलाई गई गोली नाल हरिमंदर साहिब विखे पहली मंजिल ते हरकी पौड़ी वाली थां ते वड आकारी हथ लिखत पावन सरूप भी गोली लगन नाल जख्मी होया सी। उन्हां कहा कि सिख संगत की मंग मुताबक जख्मी पावन सरूप के दर्शन संगत नूं अगे भी करवाए जाणगे। ਅਸੀਂ ਧਰਮ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਰੱਖ ਕੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਮੰਗੇ, ਕਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਨਸ ਦੀ ਜਾਤ ਸਭਾ ਏਕਾ ਪਹਿਚਾਣ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇਵੇ, ਕਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਸਭਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਵੇ ਕਿ ਨਾ ਕੋ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਵਿਗਾਨਾ, ਕਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉੱਕਲ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰਤਾ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਇਕਮੁੱਠ ਹੋ ਕੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਉਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੌਕਾ ਦੇਵੇ, ਚਾਂਸ ਦੇਵੇ, ਜੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਬਚਣ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਸਮਾਗਮ ਕੀਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮਾਨਸਿਕ ਪੀੜਾ ਸੰਗਤਾਂ 3-4-5 ਤੋਂ ਹੰਡਾਉਂਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ 3-4 ਜੂਨ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਬਖਸ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਣਾ ਵਰਤਿਆ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹਿੰਮਤ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਉਤਸ਼ਾਹ ਮਿਲਦਾ ਕਿ ਸੂਰਾ ਸੋ ਪਹਿਚਾਨੀਏ ਜੋ ਲੜਾ ਦੀਨ ਕੇ ਹੇਤ ਪੁਰਜਾ ਪੁਰਜਾ ਕਟਮਰ ਕਬੂ ਨਾ ਛਾਡਾ ਖੇਤ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਖਮ ਬਹੁਤ ਹੋਏ ਔਰ ਉਹ ਜ਼ਖਮ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕੌਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਰਦ ਵਿੱਚ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਬਰਾਬ ਜਾਂਦੀ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜੋ ਹਰਕੀ ਪੌੜੀ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਹਾਨ ਗ੍ਰੰਥ ਸਵਾਇਮਾਨ ਸੀ ਉਹਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਔਰ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਕੇ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮਨ ਕੰਬਿਆ ਕਿ ਉਸ ਮਹਾਨ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਲੰਗਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੋਂ ਤੋਂ ਗੋਲੀ ਵੱਜੀ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 4.5 ਇੰਚ ਵਿੱਚੋਂ ਗ੍ਰੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘੀ, ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਉਸ ਗ੍ਰੰਥੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਵੱਜੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਕਾਇਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਦਰਦ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਖੋਲਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਦੋਂ ਹਿਰਦਾ ਕੰਬਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਭੁੱਲ ਬੈਠੇ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਉਹ ਖੋਜ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਕੱਲ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹੀ ਖੂਹ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਉਸਾਰੇ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਵੀ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਖੂਹ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਜਲ ਵਿੱਚੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਪ੍ਰਕਰਮਾਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਕਿਤੇ ਲੰਗਰ ਵਿੱਚ ਵਰਤਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਰੋਤ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਅੱਜ ਸੰਗਤ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵਾਸਤੇ ਲਿਆਉਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਪੱਕੇ ਕਰਨ ਦਾ ਚੋਣ ਵਾਅਦਾ ਪੂਰਾ ਨਾ ਹੋਣ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਪਨਬੱਸ ਕੰਟਰੈਕਟ ਵਰਕਰਸ ਯੂਨੀਅਨ ਨੇ ਅੱਜ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਪਿੰਡ ਬਾਦਲ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਅੱਗੇ ਧਰਨਾ ਲਗਾਇਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਈ 5 ਮੰਤਰੀਆਂ ਤੇ ਆਧਾਰਿਤ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਪੱਕਾ ਕਰਨ ਲਈ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਾ ਕੱਢਣ ਖਿਲਾਫ ਤਿੱਖਾ ਰੋਸ ਵੀ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤਾ। ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਪਨਬੱਸ ਦੇ 18 ਡਿਪੂ, 2 ਸਬ ਡਿਪੂ ਤੇ PRTC ਦੇ 9 ਡਿਪੂਆਂ ਦੇ ਕਰੀਬ 9,000 ਡਰਾਈਵਰ, ਕੰਡਕਟਰ ਤੇ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਪੱਕੇ ਹੋਣ ਲਈ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ।
यूनियन दे सूबा प्रधान रेशम सिंह गिल, सूबा जनरल सकत्तर बलजीत सिंह गिल ते जिला आगू हरजिंदर सिंह सेखों ने कहा कि 14 सालों तो 12-13 हज़ार रुपए प्रति महीने ठेका आधार से वह सेवावां दे रहे ने। कैप्टन सरकार ने विधानसभा चोणां मौके मुलाजमां नूं पक्के करन दा वादा कीता सी जो कि अज तक पूरा नहीं होया। मेरा नाम कमल कुमार है, मैं पानबस कॉन्ट्रैक्ट वर्कर यूनियन का सूबा सरपरस्त हाँ। जिहड़ा अज का प्रोग्राम इत्थे प्रोजैक्ट रखिया वो असी पिछले 14 सालों तो कॉन्ट्रैक्ट आउटसोर्सिंग से काम कर रहे हैं, पर पिछे सरकार 10 साल अकाली सरकार रही है, उन्हें सुनवाई नहीं की। पहला तो जो 2016 आके एक्ट बनाया, जो सरकार जान लगी वो एक्ट तो बना गई पर साढ़े तो लागू नहीं किया गया। उस तो बाद कैप्टन सरकार उस तो बाद पहला कह रही थी भी जो साड़ी सरकार असी पक्के करा कच्चे मुलाजम पक्के करा, नशे खत्म करा, बेरोजगारी खत्म करा, पर 4.5 साल सरकार लंघ गए। अजे तक साडा कोई सुनवाई नहीं की गई। साढ़े ड्राइवर 14,000 तनखा देंगे, कट कटा के 12,000 आँदी है। कंडक्टर 13,500 देंदे है, उनकी कट कटा के 11,500 आँदी है। 11,500-12,500 नाल की घर चलते जी अजकल। अभी सरकार तो यही मांग करते हैं भी 14-14 साल हो गए सानू काम करते नू ठेके ते आउटसोर्सिंग ते, तो सानू पक्के करे सरकार ताकि साढ़े घर चल सकें, असी सेवा कर सके लोगों की। ये जो अज साढ़े नाल आए वो है पंजाब रोडवेज पनबस और PRCT, ये दोनों ट्रांसपोर्टा जी है सरकार की, वो दोनों मुलाजम आए हैं, उन्हें ड्राइवर कंडक्टर की वर्कशॉप के वो इस कर रहे हैं। असं मनप्रीत अंबाद साहब देश के आए थे कराओ कर भी जी इन्होंने कमेटी बनाई सी पक्के करने वाली पांच मंत्रियों की, उन्होंने अजे तक रिजल्ट 0 रहा, किसी मंत्री का बयान नहीं आया इन्होंने की करन जा रहे करना या नहीं करना। साढ़े को टोटल ट्रांसपोर्टा 9,000 कर्मचारी है। एक गल तुम होर दसी है थोड़े ध्यान नहीं होगी, आंध्रा एक कानून पास किया उन्होंने, उत्थे ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन सी 51,000 मुलाजम यूनियन के लेटर पैड नाल ला के भी यूनियन की मांग है डिपार्टमेंट का नुकसान होंगे असं नुकसान बचाने वास्ते तो असं पक्के कर रहे हैं। वो टोटल 51,000 मुलाजम पक्का करता, पर साडे पंजाब सरकार पता नहीं की सोचती की करती पई, सानूं समझ नहीं लग रही, साडे बारे कोई विचार नहीं हो रहा। किन्ने समय तो जिहड़ा किसी सरकार ने जिहड़े पक्के नहीं कीते किन्ने समय लंबे तो चलदे आ रहे? ये जी 2007 तो भर्ती हुई सी, 2021 चली जांदा सी, 14-15 साल हो गए। जे एक पॉलिसी बनी 2011 च, एक ये थोड़े सामने कह देंगे ना अभी पक्के कि नहीं कर सकते, कोई रस्ता नहीं सानू मिलता कानूनी, तो इन्हों को एक पॉलिसी सेफ पई है 2011 की, जिंदे तहत ये सारे बंदे पक्के कर सकते हैं, कोई स्टे नहीं हो सकता उसते, कोई ऑब्जेक्शन नहीं लग सकता। आज का की प्रदर्शन है? अज का प्रदर्शन यह है भी असं ये मांग करते भी जी इन्हों की कमेटी हैगी है 5 मैंबरी पक्के करने वाली, वो साढ़े नाल पैनल मीटिंग करे, सानू दसे भी 14.5 साल की असरी जिंदगी खराब करनी है, सानू कुछ करना भी अगे। अज असं जे अपने वित्त मंत्री मनप्रीत सिंह बादल जी है उन्होंने घराव कर आए हैं, क्योंकि साढ़े मैन मंत्री असं दिल पास जो उन्होंने पीपल एंड पार्टी बनाई सी उदों असं उन्होंने बहुत थान धक्के खाधे, जिते धरना मुजारा होना उन्होंने कहना असं जाना, तो जे 4.5 साल होने तो बाद कोई सुनवाई नहीं करनी तो फिर असं मंत्रियों का की करना। किस तरह का संघर्ष रहेगा इतने? अजे तो शांतिपूर्ण रहेगा, क्योंकि सानू यह पता लग गया कि वो धर्मकोट मीटिंग कर रहे हैं साढ़े प्रधान जो पंजाब का प्रधान रेशम सिंह गिल, उन्हें मीटिंग चल रही है, जो उस रिस्पोंस देंगे भी असं मसला हल करते हैं की है, फिर उन्होंने मैसेज आऊगा, जे मैसेज उत्ते गलबात नहीं होंगी फिर असं उन्होंने कोठी आके बैठा तो उन्होंने पूछांगे साडा तुसीं की करना। लुधियाना पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार से कार्रवाई करदिया उन्हां 4 मुलजमान नूं गिरफ्तार किया है, जो कि नकली पुलिस मुलाजम बन के लोगों नूं डरा के उन्हां तों पैसे वसूलते सन। जानकारी देंदिया ज्वाइंट कमिश्नर देहाती सचिन गुप्ता ने दसिया कि पुलिस ने 4 अजिहे नौजवानों नूं गिरफ्तार किया है जो खुद नूं पुलिस मुलाजम दस के लोगों नूं डरा धमका के पैसे वसूलते सन। ए मुलजम लोगों उत्ते रोह पाने लई कार विच घूमदे सन। पुलिस ने इन्हां कोलों लगभग 50,000 की नकदी भी बरामद की है। पुलिस अधिकारी ने यह भी दसिया कि हुण तक इन्हां ने 5 वारदातां भी कबूलियां ने ते पुछगिछ जारी है। नशे के खिलाफ साडी मुहिम चल रही है, उसके तहत अपन काफ़ी नाके नुके लगाए हुए हैं, तो हुण डाबा थाना के इलाके विच इक अपन नाका लगाया हुआ था पुलिस ने, SHO साहब मान ने मुखबर ने एक आगे खबर दी कि इतने एक नकली CIA का गिरोह एक्टिव हैगा, तो उस नाके पे 33 फुटा रोड के नेड़े बापू मार्केट के नेड़े एक गिरोह साड़ी गिरफ्त में आया, जिथे 4 बंदे गिरफ्तार हुए हैं। इन 4 बंदों का मुखी था मनप्रीत सिंह इलियस कैप्टन, जो कि पुलिस वाला बनता था कि लाल पटका बांध के फिर उस पर लाल खाकी रंग की पगड़ी बांध लेता सीगा, फिर खाकी रंग की ट्राउज़र पा के लाल बूट पा के मतलब पुलिस वाला लोगों उसके कोले था,
और पुलिस वाला मास्क लगा के वो लोगों को दबके मारता था। नाल तीन प्रवासी हैं, एक संतोष कुमार, एक अशोक कुमार, एक अजय, एक दो बिहार तो एक दो यूपी तो एक बिहार तो है। और ये मिलके ऐसे लोगों के नाल ठगी ठोरी कर रहे थे। तो ये बंदे गिरफ्तार हुए हैं, इन्हों को एक गड्डी कुछ कैश रिकवर हुआ है। और इन्होंने हूँ तक पाँच लोगों के नाल ऐसी ठगी ठोरी मारने की वारदात कबूल की है। तीन लोग सानू आके अभी तक अपनी स्टेटमेंट दे चुके हैं, दो से अपना संपर्क कर रहे हैं। और बाकी अगर किसी और के नाल भी अगर ऐसी कोई ठगी ठोरी हुई है तो मैं आप जी के माध्यम से अपील कर रहा हूँ कि वो भी एक बार थाने में आके सानू दसे तो अपा उस केस नू और आगे बढ़ाएंगे। कितने लंबे समय से सर ये कर रहे थे? लगभग पिछले 6-7 महीने से चल रहा था। पर अब इसीलिए अपील कर रहे हैं जी, अगर से पहले भी इन्होंने कोई वारदात की है तो पब्लिक सानू आके आपके माध्यम से सानू संपर्क करे तो अपा उसनू भी आके। कितनी वारदातें कर चुके हैं? 5 वारदातें कर चुके हैं हूँ तक जो इन्होंने कबूली हैं। अभी तक इनके पे कोई अभी तक ऐसा नहीं आया। जो तीनों प्रवासी जड़े हैं इन्होंने स्टेटों से आप लिख के भेजा, जे वहाँ पे कोई इन पे पर्चे हैं तो सानू इतला मिल जानी है। श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल आज विद्यार्थी विंग SOI दे प्रधान अर्शदीप सिंह रॉबिन बराड़ दे ग्रैब पागसर पहुंचे। उन्होंने बीते दिनी अकाल चलाना कर गए, उन्होंने माता जी दे देहांत ते परिवार नाल दुख वंडाया। इस उपरंत पिंड ढाणी नत्था सिंह विखे स्नेही ते साबका चेयरमैन बलकरण सिंह गिल दे देहांत ते उडांग विखे हरचरण सिंह बराड़ दे देहांत दा दोवें परिवारां नाल दुख सांझा कीता। उन्हां अरदास कीती कि अकाल पुरख परिवारां नूं भाणा मन्नण दा बल बख्शे। प्राइवेट हस्पतालां नूं वैक्सीन वेचण वाले मुद्दे ते कांग्रेस सरकार बुरी तरह घिर गई है। भावें कैप्टन सरकार ने प्राइवेट हस्पतालां तों वैक्सीन वापस लै लई है पर विरोधी धिरां सरकार नूं लगातार घेर रही ने। अज आम आदमी पार्टी ने पंजाब दे सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू की मोहाली रिहायश के बाहर प्रदर्शन किया। मोहाली फेज 7 की मार्केट विच इकट्ठे हुए पार्टी वर्करां ने नारेबाजी करते हुए सेहत मंत्री के घर वल कूच किया। पार्टी वर्करां ने पहला बैरीकेड तो तोड़ दिता पर मंत्री के घर के बाहर भारी पुलिस फोर्स होने कारण वह अगे जाने विच असफल रहे। पार्टी वर्करां ने सेहत मंत्री का पुतला फूकिया। इस मगरों पुलिस ने विधायक जय किशन रोड़ी ते सरबजीत कौर माणूके सने कई वर्करां नू हिरासत विच लै लिया। बेसिकली इहदा मुख कारण जिहड़ा साडे बलबीर सिद्धू जी ने हेल्थ मिनिस्टर जिहड़े ने उन्हां दी माड़ी कारगुजारी, उन्हां ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तों सस्ते रेटां ते वैक्सीनेशन लै के जो कि एक बंदे लई बहुत जरूरी है, हर कोई जगह प्रचार हुंदा वी वैक्सीनेशन कराओ, उह प्राइवेट वालिआं नूं महंगे रेट ते बेचा। और वह हूँ प्राइवेट वाले जिहड़े ने आपां जाणदे हां वी अज दी रेट जिहड़े प्राइवेट वालिआं दा सिस्टम किवें हस्पतालां चों किवें लुटदे ने, उन्हां नूं साडे वर्गे शहरीआं वासीआं दे जां पंजाब वासीआं दे लाण वास्ते उन्हां नूं दित्ती। उन्होंने भी कहा कोई कसर नहीं छड़ी, उन्होंने 1000 वाली 1500 आम लोगों को कई ने 3200 रुपए रेट रखा। मैं पूछना चाहना मंत्री जी, तुसी मंत्री पंजाब सरकार के पंजाबियों के हो क्यों प्राइवेट हस्पतालों के हो, तुसी उन्होंने क्यों दिंदे हो? सर इन्हां च कोई खास जी किसी का नाम हो किसी हॉस्पिटल का कि सारे का है? किसी हॉस्पिटल का नाम क्या मैक्स वाले की अज एड्डी एड आई हुई है भी 18 तो लेकर 44 साल तक साढ़े को आके तुम वैक्सीनेशन लो, इन्हों कह दो जी लवा देने का। वैक्सीनेशन 18 तो लेकर 44 साल की आई, इन्होंने प्रॉफिट लेके बेचती। दसो जो बंदा मरता हो कौन व्यापार करता? व्यापार करना ही नहीं चाहिए ना। एक सर पिछले दिन पंजाब सरकार वालों एक फैसला लिता गया, जो वेंटिलेटर सेंटर वालों आए थे वो मैक्स नू ते 40 नू दे दिते गए, उहदे बारे तुसीं की कहिंदे हो? जी मैनूं इक भी बिल इस चीज़ का चंगा काम करना पड़ेगा। सब तो पहला यह सरकार के मंत्री होने के नाते यह प्राइवेट मैक्स वाले नू जाके जमीन बेचते हैं, फीस तो देते हैं बड़े घट्ट रेट से। चलो मेरे नाल मैं सिविल अस्पताल मोहाली तुहानू विखाउणा, उत्ते गड्डी लाउण की जगह नहीं, इन्हां नू पता नहीं कि जगह एक्सट्रा लभ गई जी प्राइवेट अस्पताल नू देनी पैगी। 5 लाख जिहड़ियां डी एडिक्शन सेंटर दियां दवाइयां गोलियां आईआं उहदा अज तक कोई हिसाब ही नहीं। ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਡੀ ਐਕਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਆਪਾਂ ਚਲਾਉਣੇ ਨੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਭਰਾ ਸਾਡੇ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਤੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਵਾਈਆਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵੇਚਦੇ ਜਿਹਦਾ 5 ਲੱਖ ਦਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਿੱਧਾ ਕੰਮ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਐਜ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਹ ਆਪਦੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਵੀ ਫੇਲ ਨੇ, ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਫੇਲ ਨੇ। ਸਰ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵੋਟਿੰਗਾਂ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਦਾ ਨਾਰਾ ਮੋਹਾਲੀ ਤੱਕ ਆ ਕੇ ਦਮ ਤੋੜ ਜਾਂਦਾ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਮੋਹਾਲੀ 300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਅੱਗੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ? ਤੇ ਸਰ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਜਾਣਾ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਤੇ ਆਪਾਂ ਮੋਹਾਲੀ ਆ ਕੇ ਧਰਨਾ ਦੇ ਰਹੇ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਜੀ? ਇਹ ਸੰਕੇਤਿਕ ਧਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ, ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਜੋ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸੁਣਾ ਸੀ ਸਮਝਿਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਏਰੀਏ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੜ੍ਹ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਰੈਲੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸੰਕੇਤਿਕ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡਾ ਸੰਕੇਤਿਕ ਇਕੱਠਾ ਉਹ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਕਰਿਆ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡੀ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ, ਸਾਡੀ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ, ਸਾਡੇ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। 2022 ਨੇੜੇ ਆ, ਆਮ ਸ਼ਹਿਰੀ ਵੀ ਵੇਖਦਾ, ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਵੇਖਦਾ, ਔਰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ 2022 ਤੋਂ
राजधानी दिल्ली विच घर घर राशन योजना नूं लैके मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ते केंद्र सरकार दरमियान विवाद वधदा जा रहा है। इस दौरान दिल्ली दे मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार नूं सवाल करदिआं कहा कि अगले हफ्ते तो घर घर राशन पहुंचाउण दा काम शुरू होण वाला सी, सारियां तैयारियां कर लईआं गईआं सन, पर दो दिन पहलां अचानक केंद्र ने उन्हां नूं क्यों रोकिआ। उन्हां कहा कि उन्हां इह कह के इस नूं रद्द कर दित्ता कि केजरीवाल सरकार ने केंद्र सरकार तो इसकी मंजूरी नहीं ली, जो कि गलत है। इस अलावा अरविंद केजरीवाल ने कहा कि असी एक बार नहीं बल्कि पांच बार तुहाडी मंजूरी ली, कानूनन किसी भी प्रवानगी की लोड़ नहीं है, राशन की होम डिलीवरी क्यों नहीं होनी चाहिए। दिल्ली में अगले हफ्ते से घर घर राशन पहुंचाने का काम शुरू होने वाला था, मतलब अब एक गरीब आदमी को राशन लेने राशन की दुकान पर धक्के नहीं खाने पड़ते, बल्कि सरकार बढ़िया तरीके से अच्छे राशन पैक करके उसके घर भिजवाती। सारी तैयारी हो चुकी थी, टेंडर हो चुके थे, सारी तैयारी हो चुकी थी, बस अगले हफ्ते से ये शुरू होने वाला था, ये क्रांतिकारी कदम होने वाला था, और अचानक आपने दो दिन पहले इसको रोक दिया। क्यों सर, आपने ऐसा क्यों किया? पिछले 75 साल से इस देश की गरीब जनता राशन माफिया का शिकार होती आई है। पिछले 75 सालों से हर महीने फाइलों में जनता के नाम का राशन जारी होता है, पर उनको मिलता नहीं है, अधिकांश राशन चोरी हो जाता है। आज से 17 साल पहले मैंने इस माफिया के खिलाफ आवाज उठाई थी, इस माफिया को ललकारने की हिम्मत की थी। तब मैं दिल्ली की झुग्गियों में एक एनजीओ में काम किया करता था। उन झुग्गियों में गरीबों को उनका राशन नहीं मिलता था, उनका राशन चोरी हो जाता था। तब हमने हिम्मत की गरीब लोगों को उनका राशन दिलवाने की। नतीजन हम पर 7 बार खतरनाक हमले हुए। आपने ये कह के हमारी स्कीम खारिज की है कि हमने केंद्र सरकार से इसकी अप्रूवल नहीं ली, ये गलत है सर। हमने एक बार नहीं, 5-5 बार आपकी अप्रूवल ली है। ये रही सारी चिट्ठियां। केंद्र सरकार को हमने इतने सारे खत लिख के बताया कि हम ये योजना दिल्ली में लागू करने जा रहे हैं। तीन खेती सुधार कानूनों नूं एक साल पूरा हो गया है। इन्हां दे विरोध विच चल रहे किसानां दे प्रदर्शन नूं भी 6 महीने तो ज्यादा हो चुके ने। एतवार नूं अंबाला अमृतसर नैशनल हाईवे स्थित शंभू बॉर्डर तो किसानां दा काफला दिल्ली लई रवाना होया। इस काफले विच लगभग 3000 वाहन शामिल सन। काफले नूं रवाना करन लई किसान यूनियन दे सूबा प्रधान गुरनाम सिंह चड़ूनी पुजे। उन्हां किसानां नूं कुछ समय लई संबोधन कीता। उन्हां कहा कि खेती कानूनां नूं बनाए हुए एक साल पूरा हो गया है, पर सरकार अजे भी मंगां मन्नण लई तैयार नहीं है। कोरोना महामारी का प्रकोप बेशक हुण घटदा दिखाई दे रहा है, पर मौतां दा पंजाब विच अंकड़ा अजे भी लोकां नूं डरा रहा है। बठिंडा की जेकर गल की जाए तो मौतां दी गिणती 25-30 रोजाना सामने आ रही है। अज भी बठिंडा विखे बजुर्ग पति पत्नी की इको दिन ही कोरोना कारण मौत होने की खबर सामने आई है। जानकारी मुताबक पावर हाउस रोड से रहने वाले पति पत्नी कोरोना पॉजिटिव पाए गए, जिस कारण अज सवेरे उन्हां दोवां दी मौत हो गई। इस नाल ही अजीत खबरां दा आई बुलेटिन खत्म हुंदा है। कुछ होर नवीं खबरां नाल फिर तो हाजिर होवांगे। तद तक लई आग्या दिओ, सत श्री अकाल। देश दुनिया दीआं ताज़ा खबरां दे लई हुणे प्ले स्टोर तों डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज़ अजीत न्यूज़ ऐप। हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफार्म दे उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक दे उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हां नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलणा। इन्ना ही नहीं, हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला।
साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इना ही नहीं, अजीत दे वीडियो हुण तुसी एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो। ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज, पंजाब दी आवाज अजीत।